बिसम अम्मा बाद नबी सलाम के ज़माने में कुरान हिफ भी किया गया और साथ लिखा भी गया लेकिन क़ुरान एक मुसफ़ में एक जलद में नहीं था मुख्तलिफ साहब कराम के पास मुख्तलिफ़ चीज़ों पर किसी ने लकड़ी पर किसी ने पत्थर पर किसी ने चमड़े पर इस तरह क़ुरान मुख्तफ़ चीज़ों के ऊपर लिखा हुआ था एक जलद के अंदर क़ुरान जमा किया सदीक़ अकबर रज़ी ला तनोंने क्योंकि जब जंगे यमामा हुई उसमें बहुत सारे हुफाज़ कराम शहीद हुए हज़रत उमर रजी ला तनों ने हज़रत उबकर सदीक़ रज़ी ला तन को कहा कि केफाज कराम शहीद हो रहे हैं इसी तरह अगर हफाज कराम गजबात में शहीद होते रहे तो खदशा है कि कहीं कुरान ज़ाया ना हो जाए तो आप ऐसा करें आप एक जिलद के अंदर एक मुसफ़ तैयार कर लें एक कुरान का नुख्सा हो जो एक जिलद में हो वो आप तैयार करके रख लें सदीक़ पर रज़ी तरमाया जो काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया भला मैं वो काम कैसे करूं लेकिन उमर रज़ी अल्लाह रजील् बार बार कहते रहे बिल आकर सदीक अकबर तआला फरमाते हैं अल्लाह ने मेरे दिल में ये बात डाल दी मेरा सीना खोल दिया खोल दिया तो मैं इस पर राज़ी हो गया फिर इस काम के लिए इन दोनों ने इंतखाब किया जैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला ये जैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला वो सहाबी हैं जो नबी आतम के मुंह बोले बेटे थे तो नबी सातम के चूँकि साथ रहते थे इसलिए उन्होंने जैद बिन साबित सबत रज़ी का इंतखाब किया ज़ैद बिन सबत रजील फ़रमाते हैं मैं वो काम कैसे करूँ जो नबी सात साममाम ने नहीं किया बेलाखा जब उनको बार बार कहा गया तो अल्लाह वो फरमाते हैं अल्लाह ने मेरा सीना भी खोल दिया और साथ वो ये भी कहा करते थे कि अगर मुझे ये कहा जाता कि एक पहाड़ को उठा के दूसरी जगह पर रखना है तो शायद ये मेरे लिए इतना मुश्किल ना होता जितना मुश्किल काम मेरे लिए ये था कि एक कुरान को जमा करना है एक मुसफ़ में दोबारा इन, इनके साथ पाँच सहाबाई कराम और थे ये कुल छः लोग थे छः सहबा कराम थे जिनकी सरबराही जो है वो जैदिन रज़ी कर रहे थे इन्होंने क्या किया जिस जिस सहबी के पास जिस जिस अंदाज़ में जितना जितना कुरान लिखा हुआ था वो इकट्ठा किया इकट्ठा करके एक किताबी शक्ल दी एक मुसफ़ के अंदर लिखा गया और फिर सहाबा क़राम को कहा गया आपको जो जु, कुरान ज़ुबानी याद है आप पढ़ें सहाबा क़राम पढ़ते जाते थे और इस मुसफ़ को वो देखते जाते थे कि कहीं को ग़लती तो नहीं गई फिर इस मुसफ़ को पढ़ा गया और सहाबा क्राम को सुनाया गया ताकि कोई गलती ना रह जाए गोया इस तरह तकरीबन तमाम सहबा कराम का इस मुसफ़ पे इत्तिफ़ाक़ हो गया कि ये मुसफ़ बिल्कुल ठीक है तो ये मुसफ़ एक जिलद के अंदर इस तरह आया और फिर ये मसफ सदीकबर रजील्द के दौर में उनके पास ही रहा और उनकी वफ़ाद के बाद हज़रतमर रजील् के पास चला गया फिर हज़रतमर रजील्द की शहादत के बाद ये मसफ हज़रतमर रजील्ला की जो बेटी थी नबी रिसात उसम की बीवी हमारी माँ उम्मीन हज़रत हफसा रजील् तै उनके पास चला गया फिर जब हज़रत हज़रतम नी रजील् तह का दौर आया उससे पहले जब हज़रत उमर रजील्न का दौर था तो इस्लाम बड़ी तेज़ी से फैल रहा था बहुत से लोग मुसलमान हो रहे थे जिनमें ऐसे लोग भी थे जो अजमी थे अरब अपने अलावा तमाम को अजम शुमार करता है यानी जो अरबी नहीं है उनको वो अजमी कहते हैं अजमी लोग जब मुसलमान होते गए उनके लिए अरबी बोलना कुरान पढ़ना या कुरान सीखना इसके अंदर बाद गलती हो जाती थी समझ नहीं आती थी तो इस तरह लोगों के अंदर कुरान के हवाले से थोड़ा थोड़ा इख्तलाफ होने लगा हजरत हुजैफ़ा रजी अल्ला फरमाते हैं कि जब आर्मीनिया के ख़िलाफ़ जंग थी तो मैंने वहाँ लोगों को देखा लोग जो हैं वो आपस में इख्तलाफ का शिकार हैं क़ुरान के हवाले से कोई कहता है मैंने इस अंदाज़ में सुना है कोई कहता है मैंने इस अंदाज़ में सुना है तो ये बात आके ये इख्तलाफ आके उन्होंने आकर बतलाया हज़रतमान गनी रज़ी को कि उमुल मुमिन इस मसले का आप हल फरमाएं इसका हल होना चाहिए कि ताकि लोगों के अंदर कोई इख्तलाफ ना रहे तब उन्होंने उस दौर की जो मजलिस शुरा थी साहबाई कराम की उसको जमा किया और उसके अंदर ये मसला रखा फिर तमाम सहबाई कराम जो मजलिस शुरा के सहबाई कराम थे उनकी इतफाक़ राय इस बात पर हुआ कि आप वो मुसफ़ जो जैद बिन सबत रज़ी ने लिखा था और हजरत अफसा के पास मौजूद है आप उसको मंगवाएँ और उसके आगे और कापियाँ बनाएँ यानी और मसफ बनाएँ उसकी तरफ से देख कर और वह मसफ़ हर आलाके में भेजें और उस इलाके का जो गवर्नर है उसको ये हदायात जारी की गईं कि आप के पास जितने भी क़ुरान के नुख् मौजूद हैं वो आप ख़त्म कर दें और ये जो एक लिहाज से सरकारी कुरान है जिसको तमीर किया लिखा गया है तो ये क़ुरान अब सब को दें इसकी तरफ देख के और नए मुसफ़ तैयार करें वो पहले वाले मुसफ खत्म कर दें नए मुसफ़ तैयार करें और नए मुसफ़ लोगों को दें ताकि लोगों के अंदर किसी भी किस्म का अख्तलाफ ना रहे तो इस तरह और बहुत सारे मुसफ़ जो है वो तैयार किए गए हर इलाके के अंदर भेजे गए और हर लोगों के पास ये नया मुसफ़ हकूमती सतह पर जो है वो भेजा गया ताकि लोगों के अंदर किसी किस्म का अख्तलाफ ना रहे तो बहरहाल इस मुफ़ में भी ज़बरें ज़ेर नहीं थीं तो ज़बर ज़ेर बाद में हजात बिन यूसफ़ ने आकर इस मुसफ़ में जो है वो ज़बर ज़े लगाई तो इस तरह क़ुरान महफूज हुआ और वही मुसफ़ आज तक हमारे यहाँ चलता आ रहा है उसी की तरफ़ देख के लोग आगे कुरान जो हैं वो बनाते इसको छापते गए लिखते गए छापते गए और आज तक ये सिलसिला इसी तरह चल रहा है तो इस तरह क़ुरान जो है वो महफूज हो गया व आखिर उदावना रबी